एबे एबे आंचलिक पाणीपाग विभाग पक्षर एक बड़ खबर सामना को आसी। सूचना अनुसार बात्यार रूप नेला गभीर अवपात। 3 जिले में प्रबल वर्षा संभावना। तेबे आग को केउ जिला को केते प्रतिशत वर्षा हेबो, केउ जिले में यार प्रभाव अधिकरू अधिक मात्रा रहिबो ता नै संपूर्ण अपडेट जानिबा। किंतु ता पूर्वरु वीडियो गुटे लाइक करंतु, सांगसाथी मानक सहित अधिकरू अधिक मात्रा रे शेयर करंतु। आपण माने जदि हम चैनल रे प्रथम थर पई वीडियो देखुथांती ताले एबे ही सब्सक्राइब करी बेल आइकन को ऑन करी रखंतु, जहा द्वारा जेबे भी जे कोनोसी पाणीपागर लेटेस्ट अपडेट आपण माने सर्वप्रथमे आम चैनल रे पाई परिबे। ताहले लेट न करी चलंतु खबर उपरे नजर पकाइबा। तेबे सूचना अनुसार बंगोपसागर रे सृष्टि होइतिबा गभीर अवपात बात्यार रूप नैछि। एहा दक्षिण पूर्व और केंद्रीय बंगोपसागर समुद्र भितरे आहुरी बल घटाई धीरे धीरे उपकूल आड़क आगौछि। भारतीय पाणीपाग विभाग आकलन अनुसार यह आसंता 25 तारिख पर्यंत एकाधिक थर दिग परिवर्तन करी समुद्र भितर गति करिबो। तेबे यह प्रथमे दिग परिवर्तन करी उत्तर पश्चिम दिगरे गति करिबो, तापरे पुणी उत्तर उत्तर पूर्व दिगरे गति करी 25 तारिख संध्यारे बांग्लादेश खेपुरा और चिटागंग मध्य स्थलभाग छुईंबो। तेबे बात्यार प्रभाव ओडिशा उपर सीधा सड़क पड़ु नथिले मध्य प्रबल वर्षा और पवन हेबार संभावना रहिछि। आईएमडी आकलन अनुसार बात्याटी ओडिशार उपकूल ठारू प्राय 200 किलोमीटर दूर रे समुद्र भितर गति करिबो। अर्थात ओडिशा उपकूल ठारू बहु दूर रे गति करुथिबारु ओडिशा उपर एहार सीधा सड़क प्रभाव पड़िबो नाही। हेले एहार प्रभाव रे उपकूलवर्ती जिलार विभिन्न स्थान रे वर्षा हेबार संभावना रहिछि। एहाकु दृष्टि रे रखि जे कोनोसी परिस्थिति पई प्रस्तुत रहिबाकु ओडिशा सरकार समस्त जिलापाल माननकु निर्देश देबा सह प्रबल वर्षा हेले तलिया अंचलर लोकंकु स्थानांतर करिबाकु प्रशासन को निर्देश देइछंती। तेबे पाणीपाग विभाग आकलन अनुसार 24 तारिख रे केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर और भद्रक जिले में अधिक वर्षा हेबार संभावना रही। सेहीपरि 25 तारिख रे केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, भद्रक और बालेश्वर जिलार हालुकारू मध्यम धारणर वर्षा हेबार संभावना रही। तेबे आसंता 24 घंटा मध्य भद्रक, केन्द्रापड़ा और जगतसिंहपुर जिलार गोटे किंबा 2टी स्थान में प्रबल वर्षा हेबार संभावना रहिथिबारु एही 3 जिला को येलो वार्निंग जारी करा जायछि। तेबे आपण माने वर्तमान वीडियोटी को केउ जिल्लारू देखुचंती एवं आपणक जिल्लार पाग किपरि अछि ता कमेंट माध्यम रे हमकु जणांतु। जय जगन्नाथ।